नमस्कार दोस्तों, मैं सुनील माड़ौदिया अहमदनगर महाराष्ट्र से। ये मेरे पास कस्टमर ने प्रेशर हॉर्न खोल के लाया हुआ है। इसका साउंड का प्रॉब्लम है। इसमें ये ज़्यादा इसका लाइफ नहीं रहता, ये चला तो बहुत दिन चलता है। देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम हो सकता है। इसका स्पेयर वगैरह कोई मार्केट में अवेलेबल नहीं होता। वह देखते हैं इसमें कोई थोड़ा सा प्रॉब्लम रहा तो इसको बना के दे देंगे। इसको अभी मैंने मोटर पे टेस्ट कर रहा है। मोटर तो इसका चल रहा है ठीक से। इसको अभी आगे का ट्यूब जोड़ के इसको चेकिंग करेंगे। अभी मैंने इसको ट्यूब जोड़ा हुआ है। इसका ये देखो, ये खाली एक ही ट्यूब इसका काम कर रहा है। एक ही ट्यूब से इसका साउंड आ रहा है। दो ट्यूब इसके वर्क नहीं कर रहे। तो देखते हैं इसको अभी खोल के क्या प्रॉब्लम हो सकता है अंदर। इसको मैंने अभी खोला हुआ है। ये वैक्यूम पंप है इसका। एक प्लास्टिक का रोटर आता है, इसमें इससे एयर बनता है। इसके ऊपर एक गियर दिया हुआ है। मेन प्रॉब्लम यही है कि इसके गियर में प्ले आया हुआ है। ये प्लास्टिक का बना हुआ है। ये रनिंग होते टाइम इसमें प्ले आ जाता है। ये देखो, ये पूरा स्लिप हो गया है इसे अंदर। इसके अंदर एक खांच रहता है, उसमें ये फिटिंग बंद। ये जो गियर है, गियर असेंबली है, इसको ये प्लेट को घुमाता है, मगर ये एक ही जगह रुका हुआ है, इसलिए एक ही ट्यूब इसका काम कर रहा है। अभी इसका गियर तो ये मिलेगा नहीं, अल्ट्रेशन करने को बहुत ही टाइम लगेगा इसको। तो मैं इसको सीधा ये पंप साफ करके इसको ऊपर का जो गियर असेंबली है मेरे पास अवेलेबल है। ये इसका वैक्यूम पंप का ये ब्लेड है। ये ऊपर का जो गियर है ये ही इस असेंबली को घुमाता है। अभी सीधा इसको मैंने दूसरा ये गियर असेंबली सेकंड हैंड डाला हुआ है। अभी इसको सीधा चेक करके दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, पूरा ये ओके हो गया। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।